राधे कृष्णा फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जीके एंड फार्मा। आज का हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स यूज्ड इन कफ। ड्रग्स जो कफ के लिए यूज़ होती हैं उनकी 4 क्लासेस हैं। पहली क्लास है फेरेंजियल डीमल्सेंट्स, दूसरी क्लास है एक्सपेक्टोरेंट्स जिसे म्यूकोकाइनेटिक्स भी कहा जाता है। तीसरी क्लास है एंटीटसिव्स जिसे कफ सेंटर सप्रेसेंट्स भी कहते हैं और फोर्थ क्लास है एडजुवेंट एंटीटसिव्स। हमारी पहली क्लास फेरेंजियल डीमल्सेंट्स की एग्जाम्पल्स हैं लोजेंजीज, सिरप्स, ग्लिसरीन एंड लिकोराइज। कफ के लिए यूज़ होने वाली दूसरी क्लास है एक्सपेक्टोरेंट्स जिसको फर्दर 2 सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है। एक्सपेक्टोरेंट्स की पहली सब क्लास है सिक्रीशन एनहेंसर्स जिसकी एग्जाम्पल्स हैं पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, ग्वेनाफेनेसिन, टोलुबाल्सम, वसाका एंड अमोनियम क्लोराइड। और एक्सपेक्टोरेंट्स की दूसरी सब क्लास है म्यूकोलिटिक्स जिसकी एग्जाम्पल्स हैं ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। हमारी कफ के लिए यूज़ होने वाले ड्रग्स की तीसरी क्लास है एंटीटसिव्स जिसको फर्दर 4 सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है। एंटीटसिव्स की पहली सब क्लास है ओपियोइड्स जिसकी एग्जाम्पल्स हैं कोडीन, इथाइल मॉर्फिन एंड फोलकोडीन। एंटीटसिव्स की दूसरी सब क्लास है नॉन ओपियोइड्स जिसके एग्जाम्पल्स हैं नोस्केपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एंड क्लोफिडायोनोल। तीसरी सब क्लास है एंटीहिस्टामिनिक्स। एग्जाम्पल्स हैं क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामिन एंड प्रोमेथाजिन। एंटीटसिव की फोर्थ सब क्लास है पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर जिसकी एग्जाम्पल है प्रेनोक्सडायाजिन। कफ के लिए यूज़ होने वाले ड्रग्स की फोर्थ क्लास है एडजुवेंट एंटीटसिव्स जिसमें ब्रोंकोडायलेटर्स आते हैं जिसकी एग्जाम्पल्स हैं साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। धन्यवाद दोस्तों।